गाइस, कैसे आप लोग? वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो मैं हूँ आपका कृष्ण। तो अभी मुझे बहुत भूख लग चुकी है, तो चलो फ्रिज में देखते हैं क्या है खाने की चीज। ओह वाह, ब्रेड। अब मैं ब्रेड से क्या बनाऊं? चलो चीज सैंडविच बना लेते हैं। तो चलो चीज ढूंढते हैं। ओह, चीज मिल गया। उसके लिए हमें बटर चाहिए, पर बटर तो नहीं है, तो हम लोग घी ले लेंगे। अब हम इसको मशीन में रख देते हैं। दो मिनट के लिए हम लोग हमारी सैंडविच बेक कर लेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, तो चलो देखते हैं। हमारी चीज सैंडविच रेडी हो चुकी है। मुझे लगी है जोर से भूख और मैं जा रहा हूँ खाने के लिए। तब तक आप लोग मेरा वीडियो एंजॉय करो, लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय।